आज मेरा मन ना था मैक्रोनी ले जाने के लिए, मतलब मैंने रात से ही सोच लिया। तो मैंने फटाफट से गार्लिक और ना चॉप करे अपने फटाफट से सब्जियां उसे ना अपने पैन में डाल के अच्छे से उसे पकाया पकाया पकाया, मसाले वसाले डाले और शेजवान चटनी डाली। इसको डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसके बाद बॉयल मैक्रोनी डाली ऊपर से भी थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए, और मसाले शेजवान चटनी ऐड करी। बस मैक्रोनी बन के हो गई तैयार। अपना लंच बॉक्स मैंने लगा ली। तो सबसे पहले मील पोर्शन में ना मैंने अपनी मैक्रोनी डाली, थोड़ा सा सॉस डाला, और उसके बाद स्नैक्स पोर्शन में ना मैंने ब्रेड लगाई। एक्चुअली मुझे बहुत पसंद है बटर ब्रेड, और आप लोग को पसंद है तो मुझे कमेंट में बताना। उसी के साथ एक जिम जैम बिस्किट रख ली और एक 5 स्टार चॉकलेट रख ली, और मेरा लंच बॉक्स कंप्लीट ही हो गया पैक। आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना, और ऐसे लंच बॉक्स आप लोग भी ट्राई करना। बाकी वीडियो पसंद है तो लाइक करना।